रेगिस्तान के बीच एक गरीब किसान बैठा था। उसके पास सिर्फ एक आखिरी रोटी थी। तभी सामने से एक भूखा कुत्ता आया, कांपता हुआ, आंखों में दर्द था। किसान ने रोटी को देखा, फिर अपने पेट को, और धीरे से रोटी कुत्ते की तरफ बढ़ा दी। कुत्ता रोटी लेकर भागा नहीं, वो रुका और भौंकने लगा। अचानक पास के गांव से लोग दौड़ते हुए आए। कुत्ता उन्हें बुला रहा था। कुछ ही मिनट में किसान को काम मिला, पानी मिला और खाना भी। नेकी कभी खाली नहीं जाती।